पैरेट लेने के बाद आपने ये गलतियां नहीं करनी जिनकी वजह से या तो वो मर जाते हैं या फिर वो आपके हैंड टाइम नहीं हो पाते। पहली गलती, आपने उसे ऑयली खाना नहीं देना। घर की पकी हुई सब्जी या पकी हुई दाल उसे बिल्कुल भी नहीं देनी जिस उसमें बहुत ज़्यादा ऑयल और नमक होता है जो इनके लिए हार्मफुल होता है। और दूसरी गलती ये है कि पैरेट तो ले लेते हैं लेकिन उसे टाइम नहीं देते। वो घर में एक ही जगह पे पड़ा रहता है, ना उसे अटेंशन देते हैं ना उसे टाइम देते हैं, जिस वजह से वो एग्रेसिव हो जाता है और टेम भी नहीं हो पाता। इसी तरह की और भी मिस्टेक्स मैंने इसी चैनल पर वीडियो अपलोड की हुई है, आप वो जाकर देख सकते हैं और इस तरह की मिस्टेक से बच सकते हैं।